ابھی یہ رپورٹ آپ کو دکھائی، یہ واقعہ ابھی تمام جگہوں پر ہے اور شاید ذہنوں پر بھی مسلط ہو گیا ہے۔ زاہد محمود، اگر اس بچے کی بات کی جائے تو خودکشی کے ایلیمنٹ صرف یہ نظر آ رہے ہیں کہ جی نمبر ریس ہے، نمبر گیم ہے، اور شاید اس طالب علم نے اس ریس کی دوڑ میں خود کو پیچھے پایا اور اپنی جان گنوا دی۔ سوال یہ ہے کہ یہ نمبر اگر گیم یہ اسی طرح سے چلتی رہے گی تو ہمارا فیوچر کیا ہے؟ زاہد محمود، اس کا ذہن خودکشی کی طرف کیوں گیا، کیوں مائل ہوا، اس کے ذہن پر کیا دباؤ تھا؟ جب بھی ہم اس طرح کی بات کرتے ہیں، فرسٹریشن کی بات کرتے ہیں، ذہنی دباؤ کی بات کرتے ہیں، خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کی، طالب علموں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو شاید یہی آتا ہے، فلانے چاچے تائے ماموں کا بیٹا جو ہے وہ یہ نمبر لے گیا ہے، آپ کے اتنے نمبر کیوں نہیں آئے، میں تمہاری پڑھائی پہ اتنے پیسے لگا رہا ہوں، تمہارے نمبر کیوں نہیں آئے، دن رات تم آوارہ گردی کرتے ہو، تمہارے نمبر کیسے آئیں گے؟ یہ جو نمبر نمبر اور صرف نمبر کی گیم ہے، یہ نمبر ہمارے بچوں کو ہم سے دور بھی کر رہی ہے، ہمارے بچوں کو خودکشیوں پر مائل بھی کر رہی ہے، اور ہمارے بچے کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اپنے والدین کے بارے میں کیوں نہیں سوچتے، اپنے بہن بھائیوں کے بارے میں کیوں نہیں سوچتے، یا وہ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ ساری زندگی کا کتنا گہرا گھاؤ وہ اپنے والدین کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے دوست احباب، اپنے رشتہ داروں کو دے کر جا رہے ہیں۔ بہت سارے معاملات ہیں جن کے اوپر میں تفصیل کے ساتھ بات کروں گی، اور اس کے لیے میں اپنے مہمانوں کا تعارف آپ کے ساتھ کرا دیتی ہوں۔ سب سے پہلے تو زاہد محمود، یہ بچہ ہے جس کے والدین، اس کی فیملی ہمارے ساتھ موجود ہوگی، میں ان کی طرف بڑھوں گی، مگر اس کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر مہمانوں کا تعارف میں آپ کے ساتھ کرا دیتی ہوں۔ ہمارے ساتھ یہاں پر لاہور اسٹوڈیو میں ماہر تعلیم ہیں مہوش خان صاحبہ، بہت شکریہ مہوش صاحبہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ موٹیویشنل اسپیکر ہیں علی عباس صاحب، بہت شکریہ علی، تھینک یو سو مچ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ کراچی اسٹوڈیو سے ہمارے ساتھ عروج معیز ہوں گی، ماہر نفسیات، بہت شکریہ عروج آپ کے بھی وقت کا۔ جبکہ شہزاد قمر موٹیویشنل اسپیکر ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، شہزاد صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ اور میں زاہد کے والدین کی طرف جاؤں گی، مگر عروج مجھے آپ یہ بتائیے گا، یہ جو نمبر نمبر اور صرف نمبر ہے، یہ نمبر کی گیم آخر ہے کیا؟ سب سے پہلے تو تھینک یو سو مچ فار ریزنگ دس ٹاپک، بیکاز بڑا امپورٹنٹ ہے یہ۔ اکثر ہم جب والدین اپنے بچے کو کسی اسکول یا کسی جگہ پڑھنے بھیجتے ہیں، یا ایون محفلوں میں بھی ہوتے ہیں، کمپیئر کرتے ہیں۔ کمپیریزن از سم ہاؤ، اف یو اگر انسان سمجھنا چاہے تو، یہ بچے کے لیے ایک اینٹی کام کرتا ہے، یہ بچے کے لیے ایک ایسی چیز ہے کہ آپ اپنے بچے کو خود ہی دھکا دے رہے کہ وہ فیلئر کی طرف جائے، بیکاز آپ کتنے لوگوں سے کمپیئر کریں گے اس کو، کوئی اچھا ہوگا کسی چیز میں، آپ کا بچہ ہو سکتا ہے کسی اور چیز میں اچھا ہو۔ اور دوسری بات، والدین جب بچے کو اسکول بھیجتے ہیں تو اسکول کا ایک سسٹم بنا ہوا ہے، چاہے اچھا ہے یا برا ہے دیٹس ریگارڈ لیس، بٹ اسکول کا ایک سسٹم ہے کہ جی بچے کو اگر اچھا پروف کرنا ہے تو نمبروں کے تھرو ہی آپ پروف کر سکتے ہو، اس کے علاوہ کوئی اور پیرامیٹر نہیں ہے۔ تو والدین کو یہ پروف کرنے کے لیے، میرا بچہ آپ سے، آپ کے بچوں سے یا دوسرے بچوں سے انٹیلیجنٹ ہے، وہ کہتے ہیں زیادہ نمبر آئیں گے یا پہلا ہوگا ہمارا بچہ، تو ہی ہمارا بچہ، ہم نے جو اس پہ انویسٹمنٹ کی ہے وہ ہمیں واپس ملے گی۔ اچھا، اس کو یہ والدین یہ بھول جاتے ہیں کہ ایک کلاس کے اندر 50 بچے ہیں، اور 50 کے 50 کے والدین یہ سوچ رہے کہ ہمارا بچہ فرسٹ آئے گا تو وہ کیسے آئے گا۔ اب یہ نہ قصور والدین کا 100% میں کہہ سکتی ہوں، نہ ہی میں اسکول سسٹم کا کہہ سکتی ہوں۔ واٹ آئی فیل کہ جو گریڈنگ سسٹم ہے ہمارا، کہ ہم کوئی بچہ نمبر 1 آئے گا یا کوئی بچہ اول آئے گا، اس کے اوپر ہمیں کام کرنا چاہیے، سو دیٹ والدین پہ جو سوشل پریشر ہے وہ کسی طرح ختم ہو۔ بیکاز یہ سوشل پریشر ہے جو والدین کو کہتا ہے کہ جی بچہ فرسٹ آنا چاہیے۔ اچھا، اگر ہم سوشل پریشر بھی ہٹا دیں، ہمارے ذہنوں میں ایک چیز پرانی چلتی آ رہی ہے جو اب انویلڈ ہے، کہ جی بچہ جب اچھے مارکس لائے گا تو اچھی جاب لے گا۔ دس از ناٹ ٹرو، بیکاز ناؤ دا ورلڈ ہیز کم ٹو اے پوائنٹ کہ جہاں گریڈز اتنے کام نہیں کر رہے، لیکن ہمارے والدین جو ہیں وہ یہی بات سوچے، اچھا بچہ اچھا ایگزام میں مارکس لائے گا تو اچھی شادی ہوگی، اچھا گریڈ ملے گا، اچھی جاب کرے گا، اچھی کمائی کرے گا۔ دیٹ از ناٹ ایکچولی ٹرو۔ لیکن یہ لٹریسی والدین کو پہنچانا بہت ضروری ہے کہ ایک صحت مند ذہن کا بچہ چاہے کم گریڈ سے ہو، وہ نوجوانی کی طرف جائے وہ بہتر ہے۔ حالانکہ ایک وہ بچہ جو ذہنی ڈپریس ہے، سوشلی ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اس کے دوست نہیں ہے، وہ کسی کو جانتا نہیں ہے، لیکن اس کے اچھے اور اول نمبر ہیں، وہ بالکل اس کے کمپیریزن میں صحیح نہیں۔ اور آج بھی
अगर आप सारी रिसर्च पढ़ें तो जिन लोगों को अच्छी जॉब्स मिलती हैं या जो अच्छी पोजीशंस पे लोग हैं वो इसलिए नहीं कि उनके ग्रेड्स अच्छे आए थे, हो सकता है कुछ हो, लेकिन उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके सोशल कनेक्शन बहुत अच्छे थे. सो वी नीड टू लिटरेट आवर स्कूलिंग सिस्टम, वी नीड टू लिटरेट आवर पेरेंट्स, एंड बच्चों पे जो प्रेशर कुकर बनाया हुआ है हमने उनको, और प्रेशर डाले जा रहे अव्वल नंबर आओ, वो 50 के 50 या 40 के 40 बच्चों में अगर हर कोई अव्वल नंबर ला सकता तो फिर देयर वाज नो नीड फॉर दिस कंपटीशन. सो वी नीड टू वर्क ऑन द ग्रेडिंग सिस्टम. बिल्कुल, क्लास में अगर 50 बच्चे हैं तो 50 के 50 फर्स्ट पोजीशन नहीं ले सकते, फर्स्ट ग्रेड नहीं उनका आ सकता. और जिस तरह से टीचर्स अपने वालिदैन के हवाले से बात की है, तो अली वालिदैन की जब हम बात कर रहे होते हैं तो आप प्रेशर डालते रहते हैं, वो प्रेशर कुकर की तरह वो फट जाता है बच्चे का जहन. हम बच्चे का जहन तो सेहतमंद बना रहे होते हैं मगर वालिदैन के अपने जहन जो हैं वो किस तरह से गैर सेहतमंद होते हैं, या फिर वो जहनी तौर पे मैं कहूँगी बीमार होते हैं, जो अपने बच्चे को दिन रात सिर्फ एक राग अलाप रहे होते हैं, नंबर लेके आना, ये सारी चीज़ें, ये इस तरह के जो वाक़ियात रूनमा होते हैं, क्या आप समझते हैं कि इसमें वालिदैन का अपना बहुत बड़ा हाथ होता है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि सैयदना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम. वालिदैन मजबूर हैं मेरे ख्याल से, क्योंकि हमारा सिस्टम कुछ ऐसा है कि 8वीं तक तो आज़ादी है कि आप जितने मर्ज़ी नंबर लें या ना लें, लेकिन वालदैन ने एक बात ऐलान बताई होती है घर में कि अगर बेटा तुम्हारे नंबर अच्छे आ गए तो तुम्हें गवर्नमेंट में एडमिशन यूनिवर्सिटीज़ में मिल जाएगा या कॉलेजेस में, हम तुम्हारी फ़ीसें नहीं दे सकते. इसीलिए उनके ऊपर प्रेशर होता है, क्योंकि जितने भी लोग पास आउट होते हैं उसमें सिर्फ 10% ऐसे हैं जो सीट्स अवेलेबल होती हैं, बाकी तो फिर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है उसकी तो कोई सीट अफोर्ड नहीं कर सकता. वालिदैन का जहन कितना वसी होता है, वो अपना प्रेशर एक बच्चे के जहन पर डाल देते हैं तो वो बच्चा उस प्रेशर को किस तरह अच्छा, एक तो प्रेशर डालते हैं, एक उनकी अपनी जाती महरूमियाँ होती हैं जो वो खुद नहीं बन पाते, वो चाहते हैं कि मेरे बच्चे बन जाएं, क्योंकि उन वालिदैन को शुरू से डॉक्टर बनने का शौक़ था, इंजीनियर बनने का शौक़ था, लेकिन वो नहीं बन सके. अब उन्होंने अपना मुकाम बुलंद करना है माशरे में, सोसाइटी में और फैमिली में, और ये उन्होंने अपनी फैमिली में बताना है कि हमारे बच्चे के इतने नंबर्स आ गए हैं, और नंबर से वो कैलकुलेट हो रहा है कि बच्चे की काबिलियत क्या है. दुनिया में आज तक कोई ऐसा एग्ज़ाम, कोई ऐसा टेस्ट नहीं बना जो इंटेलिजेंशिया को गेज कर सके, जो इंटेलिजेंट लेवल को गेज कर सके, ऐसा अब तक कोई भी टेस्ट नहीं बन सका. और मैं कहता हूँ कि नंबर लेने क्यों हैं, ये इसका करना क्या है नंबर्स का? जब आप कॉर्पोरेट में जाते हैं, जैसे अरूज ने फरमाया, जब आप कॉर्पोरेट में जाते हैं वो तो नंबर की बात ही नहीं करते आपसे, तो वो कहते हैं कि देखिए 5 चीज़ें कॉर्पोरेट रिक्वायर्ड करता है आपसे. कॉर्पोरेट कहता है आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आपके अंदर इनिशिएटिव होना चाहिए, आपके अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, आपके अंदर टीम वर्क होना चाहिए. वो कहते हैं ये 5 चीज़ें हमें रिक्वायर्ड हैं जॉब देने के लिए भी और या कारोबार करने के लिए भी. वो CV और CGPA वो सब कुछ साइड पर रखते हैं. दे आस्क वन क्वेश्चन कि क्या आप हमारी ऑर्गेनाइजेशन में वैल्यू ऐड कर सकते हैं? ठीक है, इन सवालों के अलावा और भी बहुत सारे सवाल हैं जो मैं आप लोगों से अपने तमाम पैनल से करूंगी. इस वक्त जाहिद महमूद, वो बच्चा जिसने खुदकुशी की इस नंबर गेम, इस नंबर की रेस में, उसके वालिदैन भक्कर से मौजूद हैं, उनकी तरफ बढ़ेंगे. मैं पहले तो आपके जाहिद की जब हम बात करेंगे तो यकीनी तौर पर ये वो दुख है जिसके अंदर हम सब लोग आपके साथ शरीक हैं, मगर एक जाहिद महमूद चला गया, मगर हम नहीं चाहते कि कोई और दूसरा जाहिद महमूद इस तरह का पैदा हो और ये काम कर गुजरे, ये हरकत कर गुजरे. वालिदैन को समझाना और बताना बड़ा ज़रूरी है. मुझे आप ये बताइएगा कि जाहिद की अगर मैं पढ़ाई की बात करूं, बहुत सारे सवालात हैं जाहिद की शख्सियत को लेके, जाहिद को लेके जो मैं करूँगी आपसे, लेकिन मुझे बताइएगा कि आपका बेटा पढ़ाई में कैसा था, अच्छा था, बुरा था, और यहाँ तक कैसे पहुँचा? मेरा बेटा घर में बहुत प्यारा था, मिलाता था, कोई गलत या कोई गलत सोसाइटी में नहीं बैठता था, और वो गलत जगह पर बैठा ठीक. यानी कि एक पढ़ाई में भी अच्छा था. मैं भी सभी जो बात हम सुन पाए हैं, उनके वालिद की पढ़ाई में अच्छा था, किसी बुरी सोबत में उठता बैठता नहीं था. तो फिर अगर वालिदैन को इतना यकीन अपने बेटे पर है, तो आप समझते हैं कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है
ہمارے جو اسکولس کے اندر نظام ہے وہ ذمہ دار ہے کہ ایک ٹیچر ہے وہ کھڑا ہو کے کہہ دیتا ہے یا کھڑی ہو کر کہہ دیتی ہے کہ نمبر نہ آئے تو بہت مار پٹے گی, نمبر نہ لیے تو بیک بینچز پہ بٹھا دوں گی تمہیں. یہ اسکول ہمارے ذمہ دار ہیں؟ نہیں سر, بٹ میں سارا جو بلیم ہے یہاں اسکولس پہ نہیں ڈالا جا سکتا. اف وی ول بی آنیسٹ ٹو آور سیلفز, ہمیں خود بیسکلی معاشرہ ہم خود ہیں, ہم پیرنٹس مل کے یہ معاشرہ جو ہے وہ ایک ڈیولپ کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم ساری چیزیں اسکولس پہ ڈال دیتے ہیں. زیادہ تر پیرنٹس میں آج کل دوڑ کیا لگی ہوئی ہے, ایک تو اسکولس کی بھی, پہلے کلاسز ہوا کرتی تھیں, مڈل کلاس ہے, لوور مڈل کلاس ہے, ایلیٹ کلاس ہے, اب اسکولس کی بھی کلاسز ہیں کہ جی میرا بچہ اس اسکول میں نہیں, اس اسکول میں جائے گا, فی اسٹرکچر کے حساب سے بھی اور ڈیفینیٹلی سوسائٹی کے حساب سے بھی. یہ جو آپ دو ڈفرینٹ اس کو دکھا رہے ہوتے ہیں نا, ایک الگ معاشرہ ہے جہاں پہ وہ بچہ ریز ہو رہا ہے اور جس اسکول میں وہ جا رہا ہے. میں یہاں پہ نام نہیں لیتی لیکن ایسے ایسے اسکولز ہیں, لاکھس میں ان کی فیس ہے. آپ کو ضرورت کیا ہے اپنے بچے کو اسکول میں بھیجنے کی؟ جب وہ اسکول میں جائے گا ایک سینس آف ڈپریویشن آٹومیٹکلی کریٹ ہوتی ہے. اور ہم بڑے ہو کے میچیور ہو کے سم ٹائمس کچھ ایسی جگہوں پہ جاتے ہیں جہاں پہ ہمیں محرومی کا شکار ہو جاتے ہیں, تو وہ ایک اتنا سا بچہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس کو ٹیکل کر سکتا ہے, اس چیلنج کو ہینڈل کر سکتا ہے؟ یہ ہم لوگ پیرنٹ ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچے کو اسی جگہ بھیجیں جہاں ہم افورڈ کرتے ہیں, ہم جس کمیونٹی میں اٹھتے بیٹھتے ہیں ہمارا بچہ اسی کمیونٹی میں پڑھ رہا ہو. پھر دو ڈفرینٹ چیزیں, تعلیم اور تربیت. ہمارا فوکس انفارچونیٹلی تعلیم پہ بہت زیادہ ہو چکا ہے, حد سے زیادہ ہم تعلیم پہ فوکس کر رہے ہیں شروع دن سے. ادھر پہلے بچے کی اسکول جانے کی ایج 6 سال ہوا کرتی تھی یا 4 سال ہوا, اب 2.5 سال ہو گئے. 2 سال کا بچہ ہم ایڈمیشن اس کا کرا اسے بھیج دیتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم نے 2 سال میں بچے سے جان چھڑا لی, اب ہم کچھ نہیں کر رہے, اب سب کچھ کرنا ہے اسکول نے کرنا ہے. تو تربیت تو نہیں ہو رہی, تربیت پہ بالکل فوکس نہیں ہے, تعلیم پہ بہت زیادہ فوکس ہے. یہی ریزن ہے کہ تعلیم بڑھتی جا رہی ہے اور تربیت کم ہوتی جا رہی ہے. جو اس کا ایموشنل کوشن تھا وہ بالکل بھی سیٹسفائی نہیں ہو رہا. وہ کرنا کس نے تھا؟ انوائرمنٹ نے. انوائرمنٹ کیا ہے؟ ہمارے گھر, ہمارے پیرنٹس, ہمارے جو بھی ریلیٹیوز ہیں, جوائنٹ فیملی ہوتی تھی, گرینڈ پیرنٹس ہوتے تھے, ایک ملٹی قسم کی آپ کو تربیت ملتی تھی. اب وہ نہیں ملتی, اب وہ ایک سرٹن لیول پہ 2 سال میں جتنا ماں دے سکتی ہے اتنا دیا, اور انفارچونیٹلی زیادہ تر ورکنگ وومن ہونے کی وجہ سے وہ چیز بھی نہیں مل رہی. میڈس کے ہاتھوں میں تربیت ہو رہی ہے بچوں کی اور پھر وہ اسکولس کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. تو یہاں پہ سب سے زیادہ جو ہے اس وقت پیرنٹس خود لیک کر رہے ہیں, انہیں تربیت کی اور سمجھانے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے بچوں کو وقت دیں, اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم گزاریں, ان کے لیے کوئی سیکریفائس کریں, کوشش کریں. ٹھیک ہے, شہزاد قمر صاحب کی طرف چلتے ہیں. شہزاد قمر صاحب, اس سے پہلے جس طرح سے علی نے گفتگو کی اور علی نے بتایا کہ بہت ساری ایسی بھی ریزنس ہوتی ہیں کہ جی جو ہم خواب رکھتے ہیں ہم نہیں پورے کر پاتے, پھر وہ خواب ہم مسلط کر دیتے ہیں اپنی اولاد کے اوپر کہ وہ اولاد ہماری آئے گی تو وہ ان خوابوں کو پورا کرے گی. ہم اپنے شوق کی تکمیل کے لیے اپنی اولاد کو جھونک دیتے ہیں اس آگ کے اندر جس کی وہ نہ متحمل ہے نہ وہ جانا چاہتی ہے, ہم زور زبردستی کرتے ہیں. تو شاید یہی وجوہات ہے کہ اس طرح کی ریزنز ہمیں پھر معاشرے کے اندر بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی ہیں. جی ہاں, بالکل ایسا ہی ہے. اور دیکھیے, والدین کی سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو بچے دیے ہیں ان کو پہچانیں, ان کو سمجھیں. ہر بچہ خاص ہے, ہر بچہ اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ کے 3 یا 4 بچے ہیں اور آپ ان تمام بچوں کو ایک ہی انداز میں لے کے چلیں. بچے جو ہیں نا, یہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنے خاندان کے اندر اپنی ناک اونچی کرنے کے لیے, گاڑی اور گھر کے بعد اپنی مسابقت میں آگے نکلنے کے لیے تھوڑی دیے ہیں. بچے ایک ذمہ داری ہیں اور یہ ہمارا ایک پیپر ہے پیرنٹس کے لیے, اور یہ ذمہ داری اللہ کی طرف سے اس لیے ہے کہ ہم نے کچھ ایسے انسانوں کو تیار کرنا ہے معاشرے کے لیے, اپنے گھر کے لیے بھی, کہ جو انسانوں کے لیے نفع بخش ثابت ہو سکے. لہٰذا سب سے پہلے والدین کو اپنے مقصد کو سمجھنا ہوگا کہ ان بچوں سے انہوں نے کرنا کیا ہے. بچوں کی تربیت کی بات ہو رہی ہے, بچوں کی تربیت ہی سب سے بڑا گیپ اس وقت ہو چکا ہے. والدین کو یہ سمجھنا ہوگا کہ وہ اسکولوں میں بھیج کے بچوں کو اپنی ذمہ داری سے فارغ نہیں ہو گئے ہیں, بلکہ ایک اچھا انسان بنانے میں اسکول ان کا مددگار تو ہو سکتا ہے, لیکن اصل ذمہ داری والدین کی ہی ہے. باپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ بچے کی شخصیت کے اندر اس کی طرف سے کیا چیزیں ہیں جو آنی ہیں. مثلا بہادری ہے, مثلا رسپانسبلٹی ہے,
ये बाप की तरफ से बच्चे के अंदर आनी है। हमने बच्चों को खुश रहना भी सिखाना है, हमने बच्चों को ज़िंदगी के लिए प्रिपेयर करना है, ज़िंदगी की वो तमाम स्किल्स, चाहे वो जॉब की हो, जिस तरह से अली भी बात कर रहे हैं, बाकी सब बात भी कर रहे हैं, वो तमाम जॉब स्किल्स, कारोबार की स्किल्स भी होनी चाहिए, मगर साथ साथ ज़िंदगी गुजारने की भी स्किल्स हैं। तो हमें अपने बच्चों को मुस्तकबिल के लिए तैयार करना है, दोनों मुस्तकबिल, दुनिया के लिए भी और आखिरत के लिए भी, और उसके लिए दरकार तरबियत चाहिए और स्कूल का हेल्प लेनी है, वो भी हम लेंगे। मगर पेरेंट्स को जो सबसे पहले अवेयरनेस लेनी है कि बच्चे को आपने नंबर्स के ज़रिए से, जो आज आप उसको दौड़ में लगा रहे हैं, कल ये दौड़ कन्वर्ट हो जाएगी पैसे की दौड़ के अंदर। आज ये मार्कशीट के नंबर्स हैं, कल ये नोट के नंबर हो जाएंगे। लिहाजा इस दौड़ में अपने बच्चे को डालकर आप अपने बच्चे को अच्छा नहीं कर रहे। सही, ठीक है। अच्छा शहजाद साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ माजरत के साथ। जाहिद के वालिद भी चूँकि हमारे साथ हैं, तो मैं कह रही हूँ कि साथ साथ वो भी शामिल रहें, क्योंकि जाहिद महमूद के हवाले से हम खास तौर पे बात करें। अच्छा अंकल, मुझे आप ये बताइए, जाहिद को पढ़ाई में कोई मसला था? कभी उसने आपको बताया कि मैं ये नहीं पढ़ पा रहा, मुझसे ये नहीं हो पा रहा, या स्कूल में कोई उसको परेशानी थी, किसी वजह से वो परेशान रहता था कि शायद नंबर कम आ जाएंगे, या उसको लगता था कि वो ये नहीं कर पाएगा? नहीं, मेरे साथ वो शेयर करता था, इस तरह की बात शेयर करता था कि कुछ मज़मून जो है वो मुश्किल है, मुझे कुछ चीज़ों की समझ नहीं आती। मैं यही हौसला देता था, बेटा आप मेहनत करें, इंशाल्लाह आप पास हो जाएंगे। फिर मैं उससे पूछता भी रहता था कि आपके पेपर कोई कम हुए हैं, अच्छे आपको नज़र आ रहा है कि अच्छे नंबर नहीं आएंगे? तो उसने मुझे बताया भी था कि एक तो मज़मून है कि मुझे मेरा थोड़ा सा शायद रिजल्ट नंबर कम होंगे, मगर मैं पास हो जाऊंगा। अच्छा, इसके अलावा मैंने कोई उसको चेहरे से या इस तरह कोई किसी एक्टिविटी से ये नोट नहीं किया था कि ये बच्चा कोई चीज़ मुझे कहना चाह रहा है या मैं नहीं सुन रहा उसकी बात। अगर कोई ऐसी बात होती तो हम जरूर उस बच्चे को गाइड करते। अच्छा मुझे ये बताएगा, चलिए आपने बताया कि कुछ मज़ामीन में वो कहता था मैं कमज़ोर हूँ और शायद नंबर कम आएंगे लेकिन मैं पास ज़रूर हो जाऊँगा, तो कभी मारपीट का सामना तो नहीं करना पड़ा पढ़ाई में आपकी तरफ से, हो कि कभी मारा पीटा हो, या ये होता है कि कभी स्कूल में परेशानी उठानी पड़ती है, नंबर कम आ जाते हैं तो उस्ताद मारते पीटते हैं, तो ऐसा तो कोई मसला नहीं था उसके साथ? नहीं नहीं, ऐसा कोई मसला नहीं था, वो तो हमें बहुत प्यारा बेटा था, मैंने तो आज तक जिंदगी में उसको एक थप्पड़ भी नहीं मारा। अच्छा, कभी भी नहीं मैंने उसको मारा। तो खानदान के दीगर जो दूसरे लड़के हैं वो ज्यादा अच्छे थे पढ़ाई में जाहिद से, या जाहिद आपको लगता है कि नहीं जाहिद ज्यादा अच्छा था? ये होता है कि वो कोई भी रिश्तेदार का बेटा होता है तो हम कहते हैं कि जी उसके नंबर बड़े अच्छे आ गए, तुमने भी अच्छे लेकर आने हैं, तो घर में कोई ऐसा तो नहीं दबाव था जाहिद के ऊपर? नहीं, ऐसा कोई दबाव नहीं था। खानदान में अभी कुछ रिश्तेदारों में बच्चे हैं, अच्छे हैं, लायक हैं, अच्छे नंबर लेते हैं, मगर उस पे दबाव कोई नहीं था, हमारी तरफ से कोई दबाव नहीं था। अच्छा, जिस दिन का ये वाकया, अफसोसनाक वाकया जाहिद का आया सामने, उस दिन वो जब घर से निकला तो उसका रवैया कैसा था, मूड कैसा था, या आपको लगा कि नहीं वो पिछली रात परेशान था, या जिस दिन वो स्कूल गया वो उस दिन ज़्यादा परेशान था, सबसे मिलकर गया, हंसी खुशी गया, या फिर कुछ परेशानी के आलम में गया वो घर से? जी, वो जिस दिन वो गया है उसका उस दिन रिजल्ट आना था, वो यहाँ से गया है, हमने उसे पूछा भी है, हमने कहा इधर भी रिजल्ट का पता कर लो, कहता मैंने कॉलेज में जाना है, वहाँ जाके मैंने पता करना है रिजल्ट अपना। तो हमें उसकी वालदा ने उसको नाश्ता कराया, तैयार करा करके भेजा है, कोई ऐसी चीज़ हमें महसूस नहीं उसने होने दी, अगर उसके दिल में कोई थी भी तो हमें महसूस नहीं हुई। वो गया यहाँ से और जाके उसने रिजल्ट जब निकलवाया, उसके साथ जो लड़का बैठता है उसके नंबर ज़्यादा अच्छे आए हैं, उसका भी रिजल्ट उसने निकाला क्योंकि उसके बैग से मिले हैं ये दो चीज़ें, उसका अपना रिजल्ट और क्लास का जो जिसने अच्छे नंबर लिए हैं, ये दोनों मिले हैं, उसी को कोई वो जेहन में बैठा गया कि मैं फेल हो गया हूँ और वो अच्छे नंबर ले गया। अभी ये तो हमारे अंकल मुझे ये बताएं, आपको जो हमने भी देखा सब जगहों पे वो एक लिखा हुआ पेपर जाहिद का आ रहा है, आपने देखा है कि आपके बेटे की लिखाई है जो उस पेपर के ऊपर है? मेरे बेटे की लिखाई है, ये हमने देखी। अच्छा, वो आपके बेटे की लिखाई है, तो कभी जिंदगी में इससे पहले भी जाहिद ने कोई इंतहाई कदम उठाया? आपको लगता था आपका बेटा जज्बाती है, सोचता समझता नहीं है, कोई भी गुस्से में कदम उठा जाता है, ऐसा कभी हुआ पहले? नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ, ना हमने कभी कोई ऐसा ऑब्जर्व किया, या घर में भी कोई ऐसा गुस्से में आया और कहीं कोई ऐसी बात उसने कभी भी नहीं की।
वो तो उससे तो हम प्यार ही बहुत ज्यादा करते थे, मैं उसकी बहुत ज्यादा केयर करता था, मैं तो उसको अकेले को कहीं जाने भी नहीं देता था। अच्छा, मुझे ये बताएं कोई तहकीकात हुई, कोई पुलिस ने आपके साथ तआवुन किया, आपकी कोई बात सुनी, कुछ तहकीकात में आगे कोई पेशरफ्त हुई है अभी के जाहिद के हवाले से कि क्या वाकई जाहिद ने खुद छलांग लगाई या फिर किसी ने खुदकुशी करने पर मजबूर कर दिया, कुछ ऐसी बातें पता चली आपको? नहीं, ऐसा हमें कोई बातें नहीं चली पुलिस वालों ने, तो उनको जब हमने पुलिस वहाँ आई है, DPO बकर के वो भी आए हैं, उन्होंने तो हमारे पास साथ तावन अच्छा किया है, उन्होंने ये कहा है कि आप नहर पे तसल्ली करें, अगर कोई ऐसा है आपको कोई किसी पे शक है तो आप बताएं हमें। हमने फिर कहा हमें शक तो किसी पे भी नहीं है, कोई ऐसा कोई एक्टिविटी या कोई ऐसी हमने कभी उसकी नोट ही नहीं की, क्योंकि वो कहीं भी गलत सोसाइटी में ना बैठता था, ना कहीं लड़कों के पास बैठता था, बस 5 वक्त की नमाज पढ़ता था, घर में रहता था और मेरे साथ ही वो सोता था कमरे में। अच्छा, वो तो इधर उधर। हाँ जी। अच्छा, मुझे ये बताएं, जिस तरह से बता रहे हैं माशाल्लाह आपका बेटा नमाजी परहेजी था और नमाजी परहेजी बच्चा जो है इस किस्म की हरकत नहीं करता कभी भी, आपको लगता है कि कोई और वाकया पेश आया होगा? हो सकता है आपके बेटे ने खुदकुशी ना की हो सकता है इसके पीछे कोई और वजूहात हो, तो आप तहकीकात क्यों नहीं करवा रहे अभी? हमें अभी तक कोई इस तरह की कोई चीज मिल नहीं रही कि कोई ऐसा हुआ हो, क्योंकि वो उसकी जो डेड बॉडी की जो उसका उसको नहलाया, मेरे बेटे ने नहलाया, उसने हर लिहाज से चेक भी किया, हमें कोई ऐसी चीज नहीं मिली। दूसरी बात ये है कि हमें कोई इस तरह का इशारा भी नहीं मिला कि कोई शक हो, क्योंकि लास्ट टाइम जो जिन लोगों ने देखा है, जब दूसरे दिन वो उसके सामान नहर से मिला है, उन्होंने जो हमें बताया है, 2 बंदों ने जिसके साथ वो रक्षे पे वहाँ आया है और दूसरा बंदा जो उधर स्टाफ पे उतरा है और गुजरा है, उसने उसको देखा है, उससे पूछा भी है कि तुम बेटे नहर पे क्यों बैठे हो। चलिए, तो चलिए, अल्लाह ताला आपको, उसकी वालिदा को, सब घर वालों को सब्र जमील अता करे। उरूज, आपकी तरफ आऊंगी, अभी आपने भी जाहिद के वालिद की गुफ्तगू सुनी, उनका बेटा नमाजी परहेजी था और प्रेशर कहीं ना कहीं तो ज़रूर था, जिस तरह से उसके वालिद ने बताया कि अपने बेटे के नोट के साथ उस बच्चे का रिज़ल्ट भी हमें जाहिद के बैग के अंदर से मिला जिसके नंबर उससे कहीं ज़्यादा अच्छे थे, तो क्या हम लोगों ने खुद अपने बच्चों को ये माइल कर दिया हुआ है कि ऐसी सिचुएशन आएगी तो इससे निकलने का तरीक़ा नहीं बताया, हमने ये बता दिया है कि इससे निकलने का तरीक़ा यही है कि अपनी जान से हाथ धो बैठो? अच्छा, इसके ना बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, मैं एक एक करके सब पे बात करती हूँ। पहली चीज़ ये कि आपने जाने से पहले एक बात की थी कि हमें जानना है कि इसमें जिम्मेदार कौन है, इस एटीट्यूड के अंदर स्कूल है, वालदैन है, सोसाइटी है, क्या है? कोई एक नहीं है, एवरीबडी प्लेज इट्स ओन रोल, एक के ऊपर एक चीज़, यू नो इट्स लाइक एन अनियन, हर कोई अपना अपना प्ले रोल कर रहा है, जिसके अंदर जो बच्चा है जो 10 साल का है, 12 साल का है या 16 साल का है, वो अपनी एज का एक्ट नहीं कर सकता, वो अपने से ज़्यादा मेच्योर सोच पे या उस डिप्रेस सोच पे है जहाँ पे उसको लगता है वो फेलियर हो गया है। सेकेंड, जो हमने बात की कि जी वालदैन की तरफ से क्या प्रेशर था, क्योंकि वालदैन कह रहे हैं जी हमने कभी मारा उसको नहीं है, बहुत प्यार से रखा है, नमाजी परहेजगी था बच्चा, बच्चे में कोई ऐसी बुरी आदत नहीं थी, कोई ऐसे शख्स नहीं है जो बताए कि स्कूल में किसी ने मारा है। अगर ऐसा कुछ नहीं था तो फिर उस पर प्रेशर किस चीज़ का था? ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम सोचते हैं सिर्फ प्रेशर मार का, गुस्से का, इन चीज़ों को आता है। प्रेशर बहुत ज़्यादा स्मदरिंग कर देते हैं ना बच्चे को, हम बहुत ज़्यादा प्यार कर देते हैं, उस बच्चे को पता होता है कि जी ये मेरा वालिद मेरे लिए इतना कुछ कर रहा है, मुझसे इतना प्यार करता है, मुझसे इतना एक्सपेक्ट करता है, और जब वो एक्सपेक्टेशन को पूरा नहीं कर पाता तो बच्चा डिसहार्टेंड हो जाता है। आप अगर बच्चे को, आप देखें ये बता रहे कितने वो नमाजगी परहेजगी था बच्चा, कितना वो घर में रहता था, कितना वो पढ़ने में अच्छा था, उसके कितने दोस्त थे, उसका वो सपोर्ट सिस्टम कहाँ था कि जहाँ पे वो जाके ये बात कर सके, यार मेरे पास मेरे एग्ज़ाम में मार्क्स अच्छे नहीं आए, वालदैन को मैं बड़ा डिसअपॉइंट करूँगा, तो दोस्त वो सिस्टम होता है जो उसको कहता है कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम ट्राई कर लेना, मेरे तुमसे बुरे नंबर आए, इतनी फिक्र क्यों करो, हो सकता है तुम्हारे साथ कोई प्रॉब्लम हुई हो। वो सपोर्ट सिस्टम बच्चे का था या नहीं था, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज दैट सपोर्ट सिस्टम आपको भी ज़रूरत है, मुझे भी ज़रूरत है। हम पढ़ नहीं रहे लेकिन हमारी जो वर्किंग लाइफ में इश्यूज आते हैं हम किससे शेयर करते हैं, जाके अपने दोस्तों से, अपने कुलीग से। तो वो सपोर्ट सिस्टम था बच्चे के पास या नहीं था? तीसरी चीज़, बच्चा देखें, पहली बात है माँ बाप को समझाना ये बात कि पैसा जो कमाएगा बच्चा
वो ज़रूर नहीं अच्छे ग्रेड वाला कमाएगा। आप देखें जो इलेक्ट्रिसिटी जो आई मीन सॉरी जाके दुकानें लोगों की, वो दीज पीपल आर अर्निंग मोर देन एन एमबीए हु इज़ वर्किंग एट अ कंपनी। सो मया पैसे कमाने का और लाइफस्टाइल का जो मयार है वो ज़रूरी नहीं है एजुकेशन से है, लेकिन ये बात ज़रूर एक जगह मैं कहूँगी कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है इस चीज़ की कि माँ बाप जो जिनकी कहते हैं सोशल लेवल इतना अच्छा नहीं था, वो बेचारे कोशिश कर रहे हैं कि जिन चीज़ों से हम सफ़र हुए हमारा बच्चा सफ़र ना हो। उनकी इंटेंशन हो सकता है बहुत अच्छी हो, लेकिन पेरेंटिंग स्किल उनके पास नहीं है कि उनको पता हो कि सिर्फ बच्चे का सोशली मयार बढ़ाने से ज़रूरी नहीं, उनका जहनी मयार बढ़े, उनकी इमोशनल इंटेलिजेंस पे काम करना बहुत ज़रूरी है। सही है, कि उनको पता हो कि जी सोशली मुझे बाहर जाके कैसे एक्ट करना है। अच्छा, सोशली एक्ट करने की बात कर रही हैं शहजाद कमर साहब, आपने गुफ्तगू सुनी। डेफिनेटली जब हम अपने बच्चे को स्कूल कॉलेज कहीं भी भेजते हैं तो हम तालीम के साथ साथ उस इदारे में एक जो तरबियत का माहौल हमारे बच्चों को दिया जाता है उसके ऊपर भी हमारा फोकस होता है। लेकिन आपको नहीं लगता कि अभी सिर्फ एक रट्टा सिस्टम आ गया हुआ है, किताबें रटने के ऊपर पूरा जहन लगाया जा रहा है बच्चे का, ना कि उसकी तरबियत भी की जा रही है। एक तरबियत बच्चा अपने पेरेंट्स की तरफ से लेकर आ रहा है, एक तरबियत वो है जो उसको तालीमी इदारा दे रहा है। आपको लगता है कि हमारे एजुकेशनल सिस्टम में कोई ऐसे लूप होल्स हैं जिनको फिल करना बड़ा ज़रूरी है, या कुछ ऐसे इकदाम हैं जिनको उठाना बहुत ज़रूरी है? जी बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी बात तो ये है कि स्कूल्स को और कॉलेजेस को, तालीमी इदारों को ये समझना होगा कि स्कूल पहले एक मिशन है। ठीक है, प्राइवेट तालीमी इदारे हैं वो बिज़नेस के लिए इसमें हैं, लेकिन स्कूल पहले तो एक मिशन के तौर पर उनको लेकर चलना पड़ेगा। बच्चों की मोटिवेशन कैसे करनी है, बच्चे को लाइफ के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। ख़ास तौर पर सबसे अहम बात यह है कि बच्चों के अंदर जो रिक्वायर्ड स्किल्स हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड तालीम देनी पड़ेगी। बुक बेस्ड तालीम, रट्टा बेस्ड तालीम जिसमें किसी किताबों का रट्टा लगवाया जाएगा तो यही मसले चलेंगे। दूसरी बात, एक और बड़ी अहम इसके फादर जो भी बच्चे की बात कर रहे थे वो ये है कि जो टीन एज होती है, हमें इसको भी समझना पड़ेगा, ये बड़े जज्बात की उम्र होती है, ये तूफानों की उम्र है, बच्चों में हार्मोनल चेंजेस आ रही हैं। इस उम्र के अंदर एंग्जाइटी और डिप्रेशन दुनिया भर में मामूल की बात है। हमें इस स्टेज पे बच्चों को न्यूट्रलाइज भी करना होता है। इसके लिए स्कूल्स में ऐसी पॉजिटिव सरगर्मियाँ होनी चाहिए, हमें अपने स्कूलों के अंदर बच्चों को सोशल प्रोजेक्ट्स देने होंगे, साथ साथ बच्चों की मल्टीपल इंटेलिजेंस पे बेस करके करियर काउंसलिंग करनी पड़ेगी। इस वक्त बच्चों को पता ही नहीं कि उनको करना क्या है, लिहाजा बस हम ये कहते हैं कि नंबर्स यही तो सब कुछ है, बल्कि बच्चों को असल में ज़िंदगी में किस काम के लिए अल्लाह ने पैदा किया, और ये बहुत आसान हो चुका है। हमने लाहौर के अंदर 2014 के अंदर 850 बच्चों की करियर काउंसलिंग की जिन्होंने मैट्रिक का इम्तहान दिया हुआ था और वो कॉलेज में जाने वाले थे। मैं आपको बताऊँ कि हमें बड़ी हैरत हुई कि उनमें से अक्सर बच्चे जो थे वो अपने सप्ली के खौफ की वजह से अपने घरों में बंद हुए हुए थे। माँ बाप उस स्टेज पर आके ये कह रहे होते हैं कि बस किसी तरह से ना बस ये बच जाए। फिर एक ख़ास टाइम पे पेरेंट्स ये कहते हैं कि भाई ये किसी तरह से नॉर्मल हो जाए, ये थोड़ा सोशलाइज हो जाए। लिहाजा स्कूल्स को चाहिए कि बच्चों की करियर काउंसलिंग करें, टीचर्स को ट्रेन करें कि बच्चों को इस किस्म के इमोशनल इशूज़ में किस तरह से सपोर्ट करना है। और साथ साथ अच्छी बात ये होनी चाहिए कि स्कूलों के अंदर एक्टिविटीज़ करवाई जाएँ, क्लब्स बनाए जाएँ। अच्छा शहजाद साहब, आप काउंसलिंग के हवाले से बात करें, अली जी जब हम काउंसलिंग की बात करते हैं तो काउंसलिंग में तो हमें बच्चे की काउंसलिंग भी बड़ी ज़रूरी है, वालिदैन बड़ी जरूरी है, टीचर्स की काउंसलिंग बड़ी जरूरी है। अब जरा स्टूडेंट्स लेवल से ऊपर जाके बात करते हैं, हमें नहीं सिखाया जाता, हमें नहीं बताया जाता अगर मेरी नौकरी छूट गई है, अगर नौकरी छूट गई है तो उसके बाद मेरा लाहे अमल क्या होना चाहिए, मुझे अपना जहन किस तरफ लगाना होगा, मुझे क्या काम करना होगा। बच्चा फेल हो गया है, उसके ग्रेड्स कम आए हैं, या फिर बच्चा किसी मजमून में कमज़ोर है, उसको लगता है कि मेरे नंबर कम आएंगे, हमने नहीं अपने बच्चों को सिखाया कि आपको ऐसी सूरत हाल में क्या करना है। हम इस दौड़ के अंदर हैं, सिर्फ स्टूडेंट्स खुदकुशी नहीं कर रहे हैं, जिनकी जॉब छूट रही हैं वो लोग भी खुदकुशी कर रहे हैं, और बेशबहा से मिसालें आज के दौर में है, तो ये हमें सिखाएगा कौन? एक मेरी गुजारिश कौम से ये है, जो फेलियर वर्ड है ना, इसको रिप्लेस कर दें स्टेप के साथ। हाँ। जितने लाइफ में आपके ज्यादा फेलियर्स होंगे उतने स्टेप आप जिंदगी में ऊपर चढ़ते जाएंगे। फेलियर इज अ लर्निंग, कोई भी फेल नहीं होता। आप जिंदगी में साइकिल चलाना सीखते हैं, जो भी फर्स्ट टाइम साइकिल चलाता है कोई भी नहीं चला पाता, लोग गिरते हैं फिर चलाते हैं। इसी तरह अगर आप उसको फेलियर समझेंगे तो स्ट्रेस में आ जाएंगे, अगर आप उसको लर्निंग समझेंगे तो आप मोटिवेट हो जाएंगे। जैसे इनके जाहिद के वालिद ने कहा ना कि वो बड़े परहेजगार थे और नमाजी थे, तो ये ना एक रुख होता है बच्चे का जो वालिदैन के सामने होता है। मैं डेली रूटीन में ये डेली केसेस यही देखता हूँ, वालिदैन आते हैं मेरे पास और वो कहते हैं जी मेरा बच्चा बड़ा नेक है। एक वालदा मेरे पास आई, वो कहती है जी मेरा बच्चा ना लेथार्जिक बहुत हो गया है, वो फोकस नहीं कर पाता, बड़ी अच्छा अच्छी सोसाइटी में रहता है, बड़ा अच्छा है, सब कुछ बड़ा अच्छा है, नमाज़ पढ़ता है। मैंने जैसे ही बच्चे को देखा मैंने कहा बेटा आप बाहर जाएँ,
जैसे ही वो बाहर गया मैंने उसकी माँ को कहा ये आइस का नशा करता है। अच्छा। उसकी माँ बड़ी हैरान हुई, वो कहती आप कैसी बातें कर रहे हैं, ये मुमकिन ही नहीं है। मैंने कहा मेरे कहने पे आप इसका ब्लड टेस्ट करवाएं, इसको बगैर बताए और फिर मुझे बताइएगा। और वही बात हुई, अगले दिन वो आई और वो रोती हुई आई मेरे पास कि ये तो आइस का नशा करता है मेरा बेटा, अब मुझे बताएं मैं क्या करूँ। तो एक रुख को ना हम सच समझ बैठते हैं, ऐसा नहीं होता। वो बच्चे ने अगर कोई गलत सोसाइटी में बैठना हो या कोई गलत काम करना हो तो वो अपने पेरेंट्स के साथ शेयर नहीं करता, नहीं कर रहा। और हर किसी को अपनी औलाद ना अच्छी लग रही होती है, इसी अच्छे लगने की वजह से जो पेरेंट्स हैं वो धोखे में रहते हैं। इस धोखे की वजह से जब वो कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी करता है तो वो उनको बिल्कुल यकीन ही नहीं आता कि ये इस तरह भी हो सकता है। उसके बाद फिर जो एंजाइटी है, स्ट्रेस है, लोगों को ये बात अब आहिस्ता आहिस्ता अवेयरनेस आ रही है कि नंबर ज़्यादा मिलने से कोई बड़ा मुकाम नहीं मिल जाएगा। रिसेंटली अभी एक किताब आई है कि जितने भी ए क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं वो थर्ड क्लास के स्टूडेंट्स के मुलाजिम हैं। ओके। और वो क्यों है ऐसे? क्योंकि जो ए क्लास के स्टूडेंट्स हैं वो किताबों में खुबे रहते हैं, वो अपने कॉन्फिडेंस पे काम नहीं करते, नहीं कर वो अपनी नेटवर्किंग पे काम नहीं करते, वो अपने एक्सपोजर पे काम नहीं करते, वो सोशल एक्टिविटीज़ वो मूवीज नहीं देखते। हाँ। वो थिएटर में नहीं जाते। और जो नालायक होते हैं या जो आवारागर्द होते हैं उनका एक्सपोजर बहुत ज्यादा हो जाता है उसकी वजह से। यस, इस वजह से जब वो कारोबार में आते हैं तो कारोबार इज ऑल अबाउट पीपल डीलिंग एंड प्रोडक्ट की ब्रांडिंग करनी, प्रोडक्ट को बनाना, लोगों से काम लेना, टीम वर्क करना, तो वो लोग जो हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाते हैं। इसीलिए जब भी लोग हायर करते हैं वो ये अक्सर ये पूछते हैं कि आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ क्या रही हैं है? और स्टूडेंट्स को अप्रिशिएट करना चाहिए, हर वक्त नंबर पे उनको गिफ्ट्स नहीं देने चाहिए। अगर वो कोई अच्छी तकरीर करता है उसको उसमें अप्रिशिएट करना चाहिए। गेम में वो बहुत अच्छा है उसके ऊपर यस, उसको स्पोर्ट्स में अगर वो अच्छा है, अगर वो कोई उसने कोई पेंटिंग अच्छी बना ली है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। अनफॉर्चूनेटली जब जितना ज्यादा हमारे ये होता है कि अच्छा भी तुम जाओ मैदान में ही रह जाओ तुम, तो जितना ज्यादा अप्रिशिएट आप एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में करेंगे तो स्टूडेंट को मोटिवेशन मिलेगी, वो खुश होगा। ये मोटिवेशन की आपने बात की, मेविक साहब आपने देखा होगा जिस तरह के वालिद ने भी बताया कि जाहिद के उस नोट के साथ उस बच्चे की अलग से भी एक शीट मिली जो उसके साथ बैठता था जिसके नंबर उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे। ये जो कंपटीशन की रेस है ना ये हम लोगों ने शुरू कर दी है और ये हमारे बच्चों को कहाँ तक लेके जा रही है। फिर यही वालिदैन हैं, अब उस बच्चे ने कंपटीशन बना लिया अपने साथ वाले बच्चे के साथ, हो सकता है घर का प्रेशर ये हो कि फलाने फलाने रिश्तेदार का बच्चा इतने इतने नंबर लेकर आया, तुम्हारे भी इतने। ये जो हम अपने बच्चों को हवाले देते रहते हैं कभी दाएं से कभी बाएं से, कभी मोहल्ले का कभी रिश्तेदारों का कभी दोस्तों का, ये कितना नुकसानदेह होता है। ये इतना शदीद नुकसानदेह है कि ये बिल्कुल कैंसर की तरह है कि आपने अपने बच्चे के अंदर एक कैंसर को बिल्ट इन कर दिया और वो अपनी शाखें और ब्रांचेस फैलाता जाएगा। आज आप एक बच्चे से कंपेयर करें, कल वो अपने आप को उसी कंपैरिजन की रेस में डाल लेगा और वो ऑनवर्ड सिलसिला चलता है। उज़्मा ने बड़ा राइटली मेंशन किया शुरू में प्रोग्राम के कि ये जो कंपटीशन है ये बड़ा एंटी इमोशन है, ये नहीं डालना चाहिए। हर बच्चे को अल्लाह पाक ने जैसे चेहरे मुख्तलिफ दिए हैं टैलेंट भी मुख्तलिफ दिए हैं, और जब आप उसके टैलेंट को जाने बगैर सेम बात हो गई कि मछली को आप दरख्त चढ़ना नहीं सिखा सकते और बिल्ली को आप तैरना नहीं सिखा सकते, उन दोनों की अपनी एक्सपर्टीज़ हैं, उन्हें उनकी डोमेन में जब आप चैलेंज करते हैं तो वो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, बट जब आप उनकी डोमेन्स को क्रॉस करते हैं तो वो जो है वो नहीं परफॉर्म कर पाते। इसलिए ये पेरेंट्स पे प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। फिर जो ये जो नंबरों की दौड़ है ना, ये अली ने बड़ी अच्छी बात की कि इसका कोई ताल्लुक नहीं है किसी किस्म का भी करियर बनाने में। मैं भी अगर आप साथ कॉलर मौजूद हैं बिल्कुल उनसे भी बात कर लेते हैं। कुर्बान हमारे साथ मौजूद है, जी कुर्बान बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम सरवत वलीम साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है वैसे? अल्हम्दुलिल्लाह, बात कीजिए मेरे भाई। जी कुर्बान बात कर रहा हूँ सरपारका से। अभी मसला ये था, आज ये टॉपिक चल रहा था कि जो है वालदेन बच्चों का और इसके ऊपर चल रहा था, तो मैंने कहा मैं थोड़ा काल शामिल करवा लूँ। अभी अभी आपको याद होगा कि सिंध के अंदर एक बच्ची ने सरवत वलीम जिसका उसका अपना नाम था जो अभी आप निम्रता की शायद बात कर रहे हैं? जी हाँ, निम्रता की मैं बात कर रहा हूँ। तो वो निम्रता जो थी उसका जो मसला हुआ उसका मैं ये समझता हूँ कि उसका प्रॉब्लम ही यही था कि उसने नंबर उठाए। बस मेरे भाई ऐसा ही है, ये नंबर गेम ही ये चीज़ ऐसी है जिससे बहुत सारी जिंदगियां जो हैं कीमती वो अपनी जाने जाया कर रहे हैं।
یحییٰ ہمارے ریگولر کالر کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی طرف بڑھتے ہیں. جی یحییٰ، آج کے موضوع پر آپ کیا بات کریں گے؟ دیکھیں پہلے تو آپ کو سلام ہو، اور میری پیاری سی بہن جو عروج بیٹھی ہوئی ہے اس کو بہت خصوصی سلام ہو. ان سے میرا بڑا پرانا ڈاکٹر صاحب سے بالکل، عروج آپ کی ماشاء اللہ کہیں نہ کہیں آپ کو روز ہی دیکھ لیتے ہیں فیس بک پہ. دیکھیں اور آپ کے دوسرے مہمان کو بھی سلام ہو. دیکھیں سر بات یہ ہے کہ میں تو خود مجھے بڑی تکلیف دہ بات لگتی ہے کہ ہم نے ایک نمبر گیم کو اور ایک مارکس کی دوڑ میں اتنے لوگوں بچوں کو لگا دیا ہے کہ ہم اس کا نہ ان کا ایپٹیٹیوڈ دیکھتے ہیں، نہ ان کی مینٹیلٹی دیکھتے ہیں، نہ ان کا رجحان دیکھتے ہیں. اب ہوتا ہے کہ آپ اتنا پریشر ڈالتے ہیں بچے پہ، اور میں مجھے یہ عروج تو یہ پارٹی خود قائل ہے کہ عروج بتائیں گی کہ یہ کتنے سے بچوں پہ، یعنی ایون اگر آپ کا بچہ فرسٹ میٹرک سوری پرائمری کلاسز میں پڑھ رہا ہے تو اس کو ایسا لگتا ہے کہ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں. بھائی آپ ایک بچہ ہے، وہ ہر آدمی تو فرسٹ نہیں آ سکتا نا، ہر بچہ فرسٹ نہیں آ سکتا، کسی بچے کے مارکس رہ جاتے ہیں. ایون میرا چھوٹا بیٹا ہے عروج کو پتا ہے، وہ بڑا پڑھنے میں کمزور تھا تو عروج کہتی تھی تم اس کی پرواہ نہیں کرو اور تم اس کو بک اپ کرتے رہو، وہ کر لے گا جس طرح بھی کر رہا ہے کرنے دو. لیکن اب ہماری نے جو سلسلہ یہ خراب ہو چکا ہے، بچوں پہ اتنا پریشر ڈالتے ہیں، ماں باپ جو ہے اس کی نہ تربیت کرتے ہیں، پر اس کو کہتے ہیں کہ تم کسی طرح اچھے مارکس لے آؤ. آپ اسٹریس دیکھیں، صبح اسکول جا رہا ہے اتنا سا بچہ، پھر ٹیوشن پڑھ رہا ہے، پھر اس کے بعد گھر پہ بھی پڑھ رہا ہے، تو اس پر ٹائم ہی نہیں ملتا، وہ اسٹریس میں آ جاتا ہے. اب جو یہ بچے کا واقعہ ہوا ہے تو یہ اسی وجہ سے ہوا ہے کہ وہ شاید اتنے اسٹریس میں تھا، اس کی بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. میرا سوال یہ ہے عروج سے، عروج یہ بتائیے کہ آج یہ جو ہم کیوں نہیں ریئلائز کرتے کہ ہر بچہ فرسٹ گریڈر نہیں بن سکتا، ہر بچہ پاس بھی نہیں ہوتا، تو ہم اس کو ہم یہ ایکسپیکٹیشن کرتے ہیں اور اس دور سے ہم نکل کیسے سکیں؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ یحییٰ. اس دور سے نکلنے کا طریقہ تو عروج سے جانیں گے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر فاطمہ بھی موجود، ان کی طرف بڑھتے ہیں. جی فاطمہ، آپ کیا جاننا چاہ رہی ہیں؟ میں جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایک بات شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. جی میرے بھی بچے ہیں، خیر سے اسکول جانے والے ہیں، اور میں ایک چیز جو میں نے محسوس کی ہے اسکول سسٹم میں کہ اسکول میں ٹیچرس کچھ بچوں کے اتنی انسلٹ کرتے ہیں کہ ایک چھوٹی ایج کا بچہ ہو یا بڑی ایج کا بچہ، وہ اس کو برداشت نہیں کر سکتا، اور بعض اوقات وہ بتا بھی نہیں سکتا. یعنی جب مجھے اس چیز کا احساس ہوا کہ میری بیٹی نیچے پڑھائی میں جا رہی ہے تو مجھے سمجھ نہ آئے کہ کیا وجہ ہے. پھر جب میں نے مجھے یہ ہوا کہ مجھے اس کے ساتھ تھوڑا جو ہے نا ماحول اس کو کمفرٹیبل اسے کرنا چاہیے، پھر میں نے اس سے پوچھا آرام سے، ڈانٹا نہیں بالکل، تو اس پہ پھر اس نے مجھ سے باتیں شیئر کرنی شروع کی، تو پھر مجھے پتہ چلا کہ بچہ اس چیز کو بہت زیادہ محسوس کرتے ہیں کہ کلاس میں اتنے سارے بچوں کے سامنے میری انسلٹ کی گئی ہے. گھر میں کوئی سختی نہیں ہوتی، گھر کا ماحول بعض اوقات ٹھیک ہوتا ہے، لیکن ہمارے اسکول سسٹم میں ٹیچرز اس چیز کا خیال نہیں کرتے کہ ہم اسے ایز اے ہیومن جو ہے ہم ڈیل کریں. ہم یہ نہ سمجھیں کہ چھوٹا بچہ ہے تو اس میں کوئی عزت یا بیسی کا احساس ہوتا نہیں ہے. تو گھر کا ماحول بہت زیادہ اس میں اہمیت رکھتا ہے. میں خاص طور پہ ماؤں سے کہوں گی کہ اپنے بچوں کے ساتھ دوستی رکھیں، ان کے ڈانٹ ڈپٹ نہ کریں، تبھی آپ اپنے بچوں کے مسئلے سالو کر سکتے ہیں. بہت اچھی بھی بہت اچھی بات فاطمہ، تھینک یو سو مچ. عروج، اچھا میں تمام مہمانوں سے کہوں گی کہ میرے پاس وقت کم ہے تو مجھے ذرا شارپلی تمام سوالوں کے جوابات دیتے رہے. ایک جو فاطمہ نے بات کی عروج، انسلٹنگ بیہیویئر اسکولس کے اندر نظر آتا ہے اور بچہ وہ پریشر نہیں لے پاتا، ایک تو اس کے اوپر، دوسرا یحییٰ نے کہا کہ واقعی ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا پڑے گا یا ہمیں اب خود کو سکھانا پڑے گا کہ ہر بچہ نہ تو پاس ہو سکتا ہے نہ ہی وہ اچھے گریڈس لے کر آ سکتا ہے. سی جو ابھی بات ہوئی تھی اسٹیپس کی، مور لائک مائی فادر آلویز سے ڈاکٹر موئس، وہ ہمیشہ مجھے سکھاتے تھے جب میں کوئی بھی کام کرتی تھی، کہتے ہیں جتنی دفعہ فیل ہوگی نا اتنی دفعہ تمہیں فیڈ بیک ملے گا کہ یہ کام تمہیں کس طرح نہیں کرنا ہے، تو تم کوئی نیا طریقہ اپناؤ. اگر آپ کو لگتا ہے آپ کے بچے کے ایگزام میں کہیں مارکس اچھے نہیں آ رہے، بات کریں، ڈسکس کریں اور دیکھیں اس کی انٹیلیجنس کہاں لائے کرتی ہے. سات قسم کی انٹیلیجنس، سات یا نو قسم کی انٹیلیجنس ہوتی ہیں. ہو سکتا ہے آپ کا بچہ نمبرز میں اچھا نہیں ہو، اچھا ہو سکتا ہے ڈرائنگ میں اچھا نہیں ہو، آپ کا بچہ کانورزیشن میں اچھا ہو، اسپیس میں اچھا ہو، آرکیٹیکٹ میں اچھا ہو. سو جسٹ میک شیور کہ آپ کو یہ چیز پتا ہو. کچھ سمپل ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ ہوں اسکول کے لیے، بالکل سرسری بتا، بالکل میں کنڈینس بات کروں گی. اسکولس کے لیے میرا سجیشن یہ ہے کہ ماں باپ اپنی طرف سے انسٹیڈ آف بچوں پہ پریشر ڈالیں، اسکول پہ یہ پریشر ڈالیں کہ اسکول کے اندر کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے کوئی ہونا چاہیے، یا تو پھر کوئی سائیکالوجسٹ اسکول میں بیٹھا ہونا چاہیے کہ اگر بچے کو ضرورت ہے کسی سے بات کرنے کی، وہ ماں باپ سے نہیں کر پا رہا، تو وہ جا کے اس سائیکالوجسٹ سے جو اسکول میں بیٹھا ہوا ہے اس سے بات کرے. ہمارے سائیکالوجسٹ کو، بہت سارے سائیکالوجسٹ ہیں پاکستان کے اندر
एंड इफ स्कूल्स विल हायर देम दैट विल हेल्प द स्टूडेंट्स टू टॉक टू समवन, क्योंकि हमारे पास कोई गाइडिंग चीज नहीं है स्कूल के अंदर. हम जाते हैं बस सोचते हैं स्कूल ने क्लासेस ले ली, घर आएंगे माँ बाप को वो होमवर्क करके दिखाना है. थर्ड थिंग, स्कूल में से होमवर्क का नाम काट के चेंज इट टू होम चैलेंज. बच्चों को होमवर्क ना दें, क्योंकि वो स्कूल जाके भी काम कर रहे होते हैं और जब स्कूल से आते हैं तो हमें पता है हमें घर जाके भी काम करना है. वर्क वर्ड की कॉनोटेशन बहुत नेगेटिव है. थर्ड फोर्थ एंड लास्ट थिंग, याया साहब ने कहा कि बच्चों को किस तरह इस चीज़ से निकाला जाए कि हर बच्चा फर्स्ट नहीं आ सकता. तो अपने बच्चे को हमेशा इस चीज़ के लिए प्रेस करें कि ही इज़ और शी इज़ बेटर देन व्हाट शी डज. और अपनी इज्जत, ये मैंने आपके ही प्रोग्राम में पिछली दफ़ा हमने बात की थी जब एजुकेशन की बात की थी, हम माँ बाप ने और स्कूलों ने अपनी इज्जतें ना बच्चों के मार्क्स पे डाली हुई हैं. अच्छा, हमारी स्कूल का बच्चा अगर फर्स्ट आएगा तो हमारी स्कूल अच्छा कर रही है, मेरे बच्चे का मार्क्स अच्छा आएगा तो मैं अच्छा पेरेंट्स हूँ. तो ये अपनी इज्जतें बच्चों के छोटे छोटे मासूम कंधों पे डालना छोड़ें एंड लेट देम ग्रो टू द ह्यूमन बीइंग दे आर सपोज टू बी. ठीक है. अच्छा शहजाद कंवर साहब, दिमागी सुकून की अगर बात करूँ, मैं हर लेवल के ऊपर बात कर रही हूँ, बच्चों से लेके बड़ों तक सबकी बात कर रही हूँ. दिमागी सुकून है जो चैन है जिसकी हम बात करते हैं, या शायद ये अल्फाज तक महदूद होकर रह गया, इसका हुसूल आज के दौर में हमें बड़ा मुश्किल नज़र आ रहा होता है क्योंकि हमारा फोकस नहीं हो पा रहा होता किसी एक चीज़ के ऊपर. वो कौन सी कैसी चीज़ होनी चाहिए जिस पर हमारा फोकस हो, इसका लाहे अमल क्या होना चाहिए और जिससे हमें सुकून भी मिल सके और हम चैन में भी रह सकें? देखिए, जिस वक्त हम अपनी सलाहियत के मुताबिक और जिस काम के लिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है अगर हम उसको जान जाएंगे, उसके मुताबिक काम करना शुरू कर देंगे तो हम खुद भी हैप्पी रहेंगे, हम दूसरों को भी हैप्पी रखेंगे. जो लोग अपनी पर्सनालिटी के मुताबिक अपना करियर नहीं सिलेक्ट करते, अपनी तालीम नहीं हासिल करते, वो नहीं पढ़ते जो उनको पढ़ना चाहिए और वो नहीं बनते जो उनको बनना चाहिए, नतीजे में वो जिस जगह भी बैठे होते हैं, अपने दफ्तर में भी, अपने घरों में भी, वो डिस्टर्ब रहते हैं. जब आप अपनी पर्सनैलिटी के मुताबिक काम करते हैं, और ये बहुत आसान हो चुका है, रूज भी बात कर रही है, डॉक्टर हार्वर्ड गार्डनर ने ये थ्योरी पेश की और उस थ्योरी को सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसी उठाया तो हिंदुस्तान ने उठाया, इंडिया ने. और ये 8 टाइप ऑफ इंटेलिजेंस है. सिर्फ मैं आपको बताऊँ कि इतना आसान काम है कि अगर कोई 1 से 1.5 घंटे के अंदर भी इस बात को समझेगा, इंटरनेट पर आके सर्च करें मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी, तो पेरेंट्स भी अपने बच्चों को समझ सकते हैं, टीचर्स भी समझ सकते हैं. तो टीचर्स को ये चाहिए, स्कूल्स को ये चाहिए कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन करें. पहली बात तो ये, अगर मैं आपको 1, 2, 3 करके इस बात को समेटूं, स्कूल्स को कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन पे अब जाना पड़ेगा, बुक बेस्ड एजुकेशन अब नहीं चलती है. दूसरी बात यह है कि मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी को इस्तेमाल करते हुए हर बच्चे को अलग अलग समझना पड़ेगा, पेरेंट्स को ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा, उनको समझाना पड़ेगा कि आपका बच्चा क्या है, और असेसमेंट और टीचिंग स्ट्रेटजीज में लेसन प्लानिंग के अंदर भी मल्टीपल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करना पड़ेगा. हर बच्चा अलग है, स्कूल हर बच्चे की अलग फीस लेते हैं, हर महीने के हर रुपए अलग अलग काउंट करते हैं, इसी तरीके से हर बच्चे को अलग अलग समझना पड़ेगा और अलग अलग ही उसको देना पड़ेगा. ठीक है. और तीसरी बात यह कि स्कूलों के अंदर आप क्लब्स बनाइए, बच्चों के लिए सोशल एक्टिविटीज़ करवाइए, बज़ में पैगाम आपके यहाँ वहाँ पे होती है, बच्चों की तंजीमें होती हैं, सोसाइटीज़ बनाइए ताकि बच्चे उसमें बिजी हो सकें और सोशली भी इंगेज हों, कुछ अच्छे काम करके उनका सिर्फ पढ़ाई के प्रेशर से निकल के पॉजिटिवली एंगेज हो. ठीक है, ये प्रेशर की आपने बात की अली, मुझे मुख्तसर बहुत शुक्रिया शहजाद कमर साहब आपके वक्त, खुश थैंक यू सो मच, आपने भी अपना वक्त दिया. मेरे पास लास्ट 3 मिनट्स हैं अली, मुझे ये बताइए ये जो प्रेशर है, ये जो खौफ है, जहनी तनाव में हम रहते हैं, नंबर कमाने का खौफ होता है, नौकरी चली जाने का खौफ होता है, बेरोजगारी होने का खौफ होता है, इससे हमें निमटना कैसे? मूवीज़ देखें उस वक्त जब आप फारिग हो जाएँ, उस वक्त आप अपनी डेवलपमेंट कर सकते हैं मुख्तलिफ लेक्चर्स में जाके, मुख्तलिफ सेमिनार्स में जाके, मुख्तलिफ लोगों से मिलके, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपने दोस्तों के साथ गुजारें, घर पर ना वक्त गुजारें. जितना ज़्यादा आप घर पर वक्त गुजारेंगे उतना ही नुकसान होगा आपको, स्ट्रेस, फ्रस्ट्रेशन, एन्जाइटी ज़्यादा होगी. आराम से आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाएं, उनको सीधा सीधा बताएं कि मेरी जॉब चली गई है और अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है तो मैं फ्री काम करने के लिए तैयार हूं, और विद इन 1 मंथ उनको ऐसी कोई प्रोग्रेस करके दिखाएं कि वो आपकी मजबूरी बन जाए. और जैसे हमारे पेरेंट्स स्कूलों में जाते हैं, ये इनको बड़ा शौक होता है पेरेंट्स को ना अपने बच्चों की तारीफ़ें सुनने का, ये कहते हैं तारीफ़ें करते रहें. जो भी टीचर कोई वीकनेस बताती है ना, तो ये उन्हीं पर जो है ना बुला कहना उनको शुरू कर देते हैं. वो कहते हैं आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपने इनको ठीक नहीं किया. अब टीचर्स ने ना तमाम ये बात समझ ली है कि कोई भी नेगेटिव बातें नहीं बतानी पेरेंट्स को, सब अच्छा बताना है, तारीफ़ें करनी है. जितनी तारीफ़ें करते हैं वो पेरेंट्स ही बड़े खुश होकर चले जाते हैं और वो कहते हैं ये स्कूल भी अच्छा है. पेरेंट्स में इतनी वसत होनी चाहिए, उनका दिल इतना बड़ा होना चाहिए कि उनको उनके बच्चों की वीकनेसेस पता चलें, तभी तो वो इम्प्रूव करेंगे. लास्टली कोई मैसेज आप कन्वे कर सकें? सरवत, हमें अपने पेरेंटिंग स्टाइल को कॉन्स्टेंट रखने की ज़रूरत नहीं है.
हर बच्चे की जैसे जैसे एज बच्चे की बढ़ रही होती है वैसे वैसे पेरेंटिंग स्टाइल डिफरेंट होते जाते हैं। तो जब जिस बच्चे की 2 साल की जो नीड है वो 10 साल में नहीं होगी। आपने पहले शुरू में बहुत ज़्यादा एक पैम्परिंग स्टाइल में उसकी पेरेंटिंग करनी होती है, लेकिन जब बच्चा ग्रोन अप हो जाता है तो फिर एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट में आपने करना होता है उसको। और ये जो दोस्तियाँ और मशवरे और ये सारा कुछ वो बाहर ढूंढे, उसको इतना ज़्यादा घर में वो मिल जाए फ्रेंडली एटीट्यूड, तो उसको बाहर जाने की ज़रूरत ही पेश नहीं आएगी। बहुत शुक्रिया महविश खान साहब आपका, अली अब्बास थैंक यू सो मच, आपका भी बहुत शुक्रिया। यकीनन जिस तरह से गुफ्तगू चलती रही हमें बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। अगर हम अपने बच्चों के ऊपर प्रेशर डाल रहे तो हमें समझने की ज़रूरत है कि जितना हमारा जहन है क्या हमारा बच्चा उस प्रेशर को अफोर्ड कर सकता है। हमें अपने बच्चों के साथ एक दोस्ती का माहौल रखना है। वालिदैन को जहाँ पर सख्ती करनी चाहिए वहाँ पर ज़रूर सख्ती करें, मगर अपने बच्चे की कैफियत को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस तरह से अभी महविश ने भी बड़ी प्यारी बात की, हमें एक दूसरे के साथ दोस्ती का माहौल, बाहर जब बच्चा दोस्ती तलाश करता है तो वो फिर मुआशरे के हिसाब से उसको दोस्त मिलते हैं। जब बच्चा घर में दोस्त बना लेता है तो उसको पता होता है कि ये मेरी तरबियत है, यही मेरे दोस्त हैं और यही मेरी एक्टिविटी होगी जिंदगी में। तो चलिए इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए सुबह सुबह पाकिस्तान के आज के शो से, और आज के शो का फीडबैक भी हमें जरूर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।